गाइस आज हम लोग बात करने वाले हैं वियर्ड फूड्स के बारे में। वियर्ड फूड्स में से मैगी की बहुत धज्जियाँ उड़ाई हैं, पर आज हम मैगी की नहीं कुछ और वियर्ड फूड के बारे में बात करने वाले हैं, जो है गुलाब जामुन पकौड़ा। आपने सुना होगा प्याज पकौड़ा, फिर बहुत सारे पकौड़े होते हैं, आलू के पकौड़े, बहुत कुछ। पर क्या आपने सुना है गुलाब जामुन पकौड़ा, जिसे तेल में फ्राई किया है? चलो दीदी का रिएक्शन देखते हैं। अरे नहीं नहीं दीदी, उल्टी जैसा आ रहा है और देखा नहीं।